दोस्तों, ऐसी चीज़ें जो आपके वफादार डॉग के लिए बहुत बुरी साबित हो सकती हैं। दोस्तों, अगर आप डॉग्स के शौकीन हैं या आपने डॉग्स रखे हुए हैं तो वो चीज़ें ना खिलाएं जो हम इंसान रोज़ की रूटीन में खाते रहते हैं, जैसा कि चॉकलेट। दोस्तों, चॉकलेट खाने से आपके डॉग को बहुत जहरीली बीमारी हो सकती है। इसे कार्डियोमायोपैथी कहा जाता है। इस बीमारी से आपके डॉग के दिल के मसल सिकुड़ जाते हैं, जिससे ब्लड का फ्लो कम हो जाता है और फिर डॉग की मौत भी हो सकती है।